अस्सलाम वालेकुम। ये जहांगीर सन है। ये इनके सरफ वाला डिपार्टमेंट है जिधर डिटॉल, फनैल, हारपिक पड़ी हुई है। इधर आके आप विज़िट करें। ये जीवन में है, जौहर टाउन में। इधर बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं और ये कस्टमर के साथ बहुत अच्छी तरह डील करते हैं। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करें। ये इनके कॉस्मेटिक्स की साइड है। इनके कॉस्मेटिक्स बहुत अच्छी होती हैं। आप इधर आके विज़िट करें। अगर आपको मेरा चैनल पसंद है तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करें।